بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ دوسری نشست ہے سورة النازعات کے اعتبار سے. آج کی اس نشست میں انشاءاللہ اور اس کی بعد والی جو نشست ہوگی اس میں سورة النازعات کی ابتدائی دو آیتوں کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والنازعات غرقا والناشطات نشطا. ان دو آیتوں کا ترجمہ اور ان دو آیتوں کا مفہوم اور تفسیر بتانے سے پہلے ان دو آیتوں میں جو الفاظ ہیں اس سلسلے میں پہلے ہم گفتگو کر لیں گے انشاءاللہ، پھر آیتوں کا ترجمہ سمجھنے میں آسانی ہوگی اور آیتوں کی تفسیر سمجھنے میں آسانی ہوگی. والنازعات غرقا والناشطات نشطا. سب سے پہلے ہم النازعات کا معنی معلوم کرتے ہیں. عربی زبان میں النزع، النزع اس کے اردو میں معنی آتے ہیں نکالنا. عربی زبان میں ابن فارس، احمد ابن فارس رحمہ اللہ، جو چوتھی صدی ہجری کے معروف لغوی ہیں اور مقاییس اللغہ کے مصنف ہیں، آپ نے اس کا معنی لکھا کہ یدل علی قلع شیئین، یعنی کسی چیز کو اکھیڑنا، نکالنا، اندر سے نکالنا، گہرائی سے نکالنا. الاخراج اس کا بنیادی معنی آتا ہے، یعنی اندرونی طور پر گہرائی سے کسی چیز کو نکالنا. قرآن مجید کی اگر بات کرتے ہیں تو نکالنے کے لیے قرآن نے کئی الفاظ استعمال کی ہیں. مثلا آپ دیکھیں گے کہ مدہ، اسی طرح سے جرہ، اضطرہ، سلخہ، صفعہ، یہ سب وہ الفاظ ہیں جو قرآن مجید نے نکالنا یہ معنی میں جو استعمال کیا ہے. لیکن نزع جب کہتے ہیں نکالنے کے معنی میں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کو اس کی قرارگاہ سے نکالنا، کھینچ کر کے نکالنا. اور جو ہے اختلاف کے معنی میں بھی تنازع ہم کہتے ہیں، اردو زبان میں بھی تنازع استعمال ہوتا ہے. تو تنازع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک مسئلہ ہو وہ اس کو اپنی طرف کھینچتا ہے اور دوسرا اسے اپنی طرف کھینچتا ہے. تو ہم اردو میں جیسے کہتے ہیں کہ کھینچا تانی. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے معنوی اور مادی ہر دو اعتبار سے اسے قرآن مجید میں استعمال فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں سورة الحجر میں وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍ اِخْوَانًا عَلَى سُرُورٍ مُتَقَابِلِينَ. یعنی اہل جنت جب جنت میں داخل ہوں گے تو جنت کی جو بے شمار نعمتیں ہیں، ایک نعمت یہ بھی ہوگی کہ جو ہے بندوں کے دلوں سے، اہل ایمان کے دلوں سے نزغ کو، ایک دوسرے کے تعلق سے جو حقد وغیرہ جو بھی چیز ہوگی وہ کھینچ کے نکال دی جائے گی. وہ تو نزعہ کے معنی آتے ہیں کسی چیز کو اس کی قرارگاہ سے کھینچ کر کے نکالنا، یہ اس کا بنیادی معنی ہوتا ہے، جیسے روح قبض کرنا، کھینچ کر کے نکالنے کے معنی میں. اللہ رب العالمین نے اختلاف کے طور پر بھی قرآن مجید میں بتایا سورۃ النساء میں یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شئین. تنازع کے معنی ہی یہی آتے ہیں کہ ایک مسئلہ ہو وہ اسے اپنی طرف کھینچتا ہے اور وہ اسے اپنی طرف کھینچ رہا ہے، یہی معنی ہے اس کا. تو گویا کہ اختلاف ہی اس صورت میں بنتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے نزع کے معنی جو اس صورت میں استعمال فرمایا ہے کہ اللہ تعالی نے کہا والنازعات غرقا، میں آگے بتاؤں گا کہ النازعات سے مراد کیا ہے. یہ تو نزع کے معنی ہوئی. والنازعات غرقا، الغرق اس کے معنی کیا ہے؟ غرق کے معنی آتے ہیں یعنی کسی چیز کو یعنی ڈبونا. الغرق فی الماء عمومی طور پر اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، کسی چیز کو پانی میں، کسی چیز کا ڈوب جانا یا کسی چیز کا ڈبونا. قرآن مجید میں اغرقا اور سبغا یہ دو لفظ آتے ہیں ڈبونے کے اعتبار سے، لیکن دونوں میں سے فرق ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا یعنی وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ
फिरौन और उसका उस उसके उसके जो जो हम ख्याल थे, जो उसकी उसकी नहज पर थे, जो उसकी रास्ते पर थे, अल्लाह सुबहान व तआला ने इन सबको पानी में डुबो दिया है। तो गरका के माने या अगरका के माने बुनियादी तौर पर आते हैं किसी जानदार चीज़ को, यानी जानदार से मुराद गैर आबी चीज़, जो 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 वो चीज़ें जो पानी में नहीं रहती, जैसे मछली पानी में रहती है, उसे उसके लिए डुबोने के लिए नहीं कहते हैं, जैसे मछली हो उसको पानी में डुबो दो, ऐसा नहीं कहा जाता है। वो चीज़ जो पानी के बाहर होती है, उसी चीज़ को जब पानी में डालने की बात आती है, तभी अगरका का ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमाया वन्नाज़िआति गरका, ये नाज़िआत और गर्क इसके माने हुए। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वन्नाशिताती नशता, नशता के माने मालूम कर लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह इस आयत की तफसीर मालूम करेंगे बिइज़्निल्लाहि तआला। अरबी ज़ुबान में नशता के माने आते हैं बुनियादी तौर पर यानी खोलने के, लेकिन एक तालिबे इल्म के तौर पर यह बात समझना ज़रूरी है कि अरबी ज़ुबान में नशाता ये लुगत अज़दाद में से है, यानी बैक वक्त इसके दो मुतज़ाद माने इस्तेमाल होते हैं अरबी ज़ुबान में। यानी अगर हम कहते हैं नशतल हब्ल, अल हब्ल कहते हैं रस्सी को, मतलब ये है कि रस्सी को अच्छी तरह बांध देना, मजबूत बांध देना, ये माना होता है उसका। जैसे कहा जाता है नशतल उक्द, उक्दा यानी गांठ जो होती है बहुत मजबूती से लगाना, गिराह को मजबूत मजबूत कर देना, ये माना आता है उसका। बिल्कुल उसके बरखिलाफ नशता का माना यह भी आता है कि कोई बंद हो, कोई बंधन हो, उसे आसानी के साथ खोल देना। अरबी ज़ुबान में अगर नशता के माने ये भी इस्तेमाल करना चाहें, उसके माने ये आता है कि आसानी से किसी गिराह को खोल देना। होता नहीं हम किसी चीज़ को डेढ़ गांठ लगाते हैं, आसानी से खोल देते हैं, ज़रा से खींचें पूरी चीज़ निकल जाती है, तो उसके लिए भी ये बात आती है। अलउनशूता कहते हैं अलखराज बिरफ़िन व सहूला, यानी अलउनशूता कहते हैं वो चीज़ जिसे आप बआसानी खोल सकें, बआसानी निकाल सकें, आसानी के साथ सारी चीज़ें आप हासिल कर सकें। तो नशाता के माने हैं, मारूफ़ लफ्ज़ है अरबी ज़ुबान में नशात कहते हैं उस आदमी को जो चाको चौबंद रहता है। इब्न फारस रहमतुल्लाह कहते हैं इसका बुनियादी माना आता है कि यदुल्लु अला इहतिज़ाज़िन व हरका, यानी किसी चीज़ की हरकत, तेज़ी अपने अंदर जो आती है, यानी बिल्कुल नशीत जो आदमी होता है, फुर्तीला जो आदमी होता है, उसके लिए अरबी ज़ुबान में नशीत कहा जाता है। तो नशाता जो है इसके माने यहाँ पर इस आयत करीमा में बंद को खोलने के माने में, जब आयत की तफसीर होगी इंशाअल्लाह तब बताया जाएगा कि अन्नाशीतात के माने क्या होते हैं। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इन दो आयतों में मखसूस अंदाज में जो बात बयान फरमाई है वन्नाज़िआत गरका वन्नाशिताति नशता, इससे मुराद क्या है, कौन मुराद है? ये दो आयतों ही में नहीं बल्कि इसके बाद की तीन आयतें भी, वस्साबिहात सबहा फस्साबिकात सबका फलमुदब्बिरात अमरा, लेकिन खसूसियत के साथ ये दो आयतें जो आज की इन दो नशिस्तों में कही जाएगी इंशाअल्लाह, कौन मुराद हैं इससे? वन्नाज़िआत गरका वन्नाशिताति नशता से मुराद क्या है? इस सिलसिले में मुतअद्दिद अक़वाल हमें मिलते हैं। हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी रहमतुल्लाह उनकी जो तफसीर है जामिउल बयान फ़ी तफसीर आयल क़ुरान, इसमें आपने बहुत मुफस्सल लिखा है और मुतअद्दिद अक़वाल अहले इल्म के ज़िक्र किए हैं। एक कौल ये बताया है उन्होंने कि वन्नाज़िआत गरका वन्नाशिताति नशता और उसकी बात की जो तीन आयतें हैं उससे मुराद अलमलाइका हैं, अलमलाइका, लेकिन वो करते क्या हैं, अन्नाज़िआत से क्या माना मुराद है, वो तो हम आगे आने वाली तफसीर में बताएंगे इंशाअल्लाह, लेकिन कहा कि इससे मुराद अलमलाइका हैं। और ये कौल कई अहले इल्म से हमें मनकूल है, मसलन अब्दुल्लाह इब्न मसऊद, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, ये तो सहाबा में से, ताबईन में से, यानी इमाम मसरूक, और इसी तरह से इकरिमा, अबू सालेह, और मुतअद्दिद मुफस्सिरीन हैं सईद इब्न जुबैर रहमहुमुल्लाह, अबू दुहा मारूफ हैं जो कुन्यत से मशहूर हैं, उनका नाम था मुस्लिम इब्न सबीह, औसत ताबईन के बाद का उनका दर्जा आता है। तो ये सब अहले इल्म ने इसके यही माने बताए हैं कि इससे अलमलाइका मुराद हैं। एक कौल जो इमाम मुजाहिद इब्न जबर रहमहुल्लाह से नकल किया है इब्न जरीर तबरी रहमहुल्लाह ने कहा कि इससे मुराद अलमौत है, लेकिन वन्नाज़िआत गरका वन्नाशिताति नशता में अगर मौत मुराद लेंगे तो फिर क्या माना बनता है, वो तो हम आगे बताएँगे इंशाअल्लाह। एक माना यह बताया गया है अता बिन अबी रबाह ने कि इससे मुराद अन्नुजूम है, यानी सितारे, सितारे मुराद हैं। एक तफसीर इसकी ये आती है जो हसन हसन अल बसरी और कतादा इब्न दिहामा अस्सदूसी रहमहुल्लाह हैं, वो कहते हैं कि ये जो जो कमान जो होती है, कमान जिसे तीर को खींच करके छोड़ा जाता है, कमान, कहा कि वो मुराद है, अलकौस, अलकौस मुराद है। लेकिन अगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सिर्फ क्या क्या मुराद है वो बता रहा हूँ,
वरना एक खोज सी रहेगी आपकी तबीयत में कि जो है अगर ये माना हो तो फिर वह नाजियात से क्या माना होगा, क्या मुराद किया है, मतलब क्या होता है उसका, इंशाल्लाह वो आने वाली तफसीर में हम आपके सामने रखेंगे। यहाँ सरे दस ये बताना मकसूद है कि इससे मुराद क्या क्या मानी लिए गए हैं। मलाइका एक माना वो मुराद है, लेकिन जमहूर अहले इल्म मुफस्सिर ने यही माना मुराद लिया मलाइका। तो इसके मुतअद्दिद जो है अक़वाल हैं, एक माना तो ये लिया गया है जैसे कि जो है इस्माइल असुद्दीन ने कहा कि खुद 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 मौत मुराद है, खुद नफ्स मुराद है। वो कैसे, इंशाअल्लाह तफसील आगे आने वाली नशीस में ही होगी बिइज़्निल्लाह ताला। ये सब अक़वाल हमें मिलते हैं और जदीद दौर में मौसूआत तफसीर अलमसूर ये एक एक, एक लजना का काम है, एक एक उलमा की एक टीम ने काम किया है। इसमें इन्होंने बहुत आसानी के साथ मुतअद्दिद अहले इल्म के जो अक़वाल हैं उसे उन्होंने एग्जा किया है, उस जानिबी रुजू कर सकते हैं, लेकिन खुलासा कलाम यही है जो मैंने आपके सामने रखा है। अलबत्ता इन सब महानी में मुराद असल कौन है, राजे कौल किया है, राजे कौल बताने के लिए भी एक कशमकश वाला मामला है, इसलिए कि जो अक़वाल हमें मिले हैं सब जो है अपने अंदर वही वज़न रखते हैं और उसकी तफसीर में सब बातें आ भी जाती हैं। हाफिज़ इब्न कसीर रहमाहुल्लाह ने इब्न जरीर अत्तबरी रहमाहुल्लाह ही के हवाले से और इब्न अबी हातिम अर्राज़ी और दीगर कदीम मुफस्सिरीन के हवाले से वो सारे अक़वाल एकजा करके आपने कहा कि वस्सही अल-क़ौल अल-अव्वल, कहा कि अस्सही हुवल अव्वल व अलैहिल अक्सरून, ये आपका जो है लफ्ज़ है। कहा कि जो पहला कौल है यानी मलाइका वही मुराद है, यही जो है अक्सरियत और जमहूर मुफस्सिरीन की यही राय है, यही मौक़िफ़ है कि इससे मुराद मलाइका है। अलबत्ता हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी रहमाहुल्लाह उन्होंने ये बात लिखी है कि सब अक़वाल उन्होंने अपनी आसानी से ज़िक्र किए हैं, अपनी आसानी से ज़िक्र करने के बाद लिखा उन्होंने कि वह सवाब इंदी, कहा कि मेरे पास जो दुरुस्त कौल है वो ये है कि अल्लाह सुबहान व ताला ने वन्नाज़िआत गर्क़ा वन्नाशितात नशता में जो बात कही है उसमें जो मुतअद्दिद अक़वाल हमें मिलते हैं यानी मलाइका मुराद हैं, उससे अन्नुजूम सितारे मुराद हैं, उससे खुद बनफ्स नफीस मौत मुराद है, या इंसान का जो नफ्स, इंसान की जो नफ्स है वो मुराद है, या कौस कौस जो कहते हैं कमान को, क्या वो मुराद है। कहा कि वलम यखसुस नाज़िआतन दून नाज़िआतिन, वहाँ पर नाज़िअ कौन है, कौन निकालने वाली है और किसको निकाला जा रहा है, कोई सराहत उस आयत में नहीं है। तो ऐसे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब किसी की तख़सीस नहीं की कि मलाइका हैं कि क़ौस और कमान हैं या नुजूम सितारे हैं या खुद नफ्स है इंसान की, ये सब अगर वलम यखसुस नाज़िआतन दून नाज़िआतिन, किसी ख़ास चीज़ की जब तख़सीस अल्लाह ने नहीं की है तो हम किसी एक की मुराद नहीं ले सकते, इसलिए कि सब आसानी से जो अक़वाल हम तक पहुँचे हैं सब में वही वज़न है, तो इसमें सब एकजा बातें हैं, सब मुराद हैं, सब बातें आ सकती हैं उसकी तफसीर में। ये मकसूद है हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी को रहमाहुल्लाह। और हाफिज़ इब्न अल-क़य्यिम अल-जौज़िया रहमाहुल्लाह उन्होंने भी अपनी तफसीर में ये सारी बातें जिक्र करने के बाद उन्होंने कहा कि इसकी कोई दलील नहीं है कि आप ये कहें कि इससे क़ौस मुराद नहीं हो सकती है, इससे नफ्स मुराद नहीं, इससे ये मुराद नहीं, इससे मलाइका ही मुराद हैं। ये मुराद कहने के लिए और ये मुराद नहीं है कहने के लिए किसी के पास कोई ठोस दलील नहीं है, क्योंकि उस लफ्ज़ के अंदर की जो मानवी क़ुव्वत है वो अपने अंदर सबको समो लेती है, सबको समेट लेती है। लेकिन कहा कि यहाँ पर आयत का सियाक सबाक बता रहा है कि इससे मुराद मलाइका हैं, क्योंकि मलाइका का तारुफ ही इस नाहिये से किया जा रहा है, वरना इस ज़िम्न में सब चीज़ें आ जाती हैं, हाँ वसात में आ जाती हैं, लेकिन अव्वलियत मलाइका को होगी। एक मुतवाज़िन बात इब्नुल क़य्यिम रहमहुल्लाह ने ऐसी कही है। मैंने पढ़ा अभी कुछ देर पहले यानी अल्लामा आलूसी को, अबू सना अल आलूसी रहमहुल्लाह को रूहुल मानी में उन्होंने लिखा है कि यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यानी सराहत के साथ कोई सही रिवायत हम तक नहीं पहुंची है कि इससे मुराद क्या है सिवाय इन अक़वाल के। इन अक़वाल की रोशनी में अगर तज़िया करके कहना चाहें तो कहा कि वल मुरज्जह अल क़ौल अल अव्वल, मेरे नज़दीक जो राजे कौल है वो वही पहला कौल है, इससे मुराद जो मलाइका हैं, ये आपने बात कही है। एक यानी जो अबू इसहाक़ अस्सालबी हैं अलकशफ वल बयान तफ़सीर अस्सालबी, उसमें उन्होंने जो इब्न जरीर अत्तबरी का जो कौल है रहमहुल्लाह बिल्कुल उसी कौल की तायद उन्होंने की है कि यानी जो जमी अक़वाल जो तावील जो की गई, तफसीर जो की गई है, सारी तफासिर सारे अक़वाल उसमें
आ सकते हैं, ऐसे उन्होंने कहा है। लेकिन जो ताज्जुब खैज बात है वो ये कि काजी इब्न अतिया रहमहुल्लाह, उनकी जो तफसीर है अल मुहर्ररुल वजीज़ फ़ी तफसीर अल किताब अल अज़ीज़, उसमें उन्होंने ये बात कही है कि वन्नाज़िआति ग़र्क़ा वन्नाशिताति नशता वस्साबिक़ाति सबक़ा वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा। यहाँ तक तो आपने अहले इल्म के मुतअद्दिद अक़वाल, जो मलाइका मुराद हैं क्या मुराद हैं, सभी आपने लिखे हैं। लेकिन कहा कि फ़ल मुदब्बिरात अमरा, तो कहा कि इससे मुराद तो सिर्फ मलाइका हैं। ला अहफ़ज़ु ख़िलाफ़न अन्नहा अल मलाइका, कहा कि मैं तो इसमें सिवाय एक कौल के, मुजमा अलैह कौल, मुत्तफ़क़ अलैह कौल, कि सिर्फ मलाइका ही मुराद है, इसमें तो कोई और, ये बात आपने कही है कि सिर्फ मुदब्बिरात अमरा की तफसीर में कहा कि इससे मुराद मलाइका है और सिर्फ मलाइका है, दूसरी चीज़ें इसमें दाखिल नहीं हो सकती। लेकिन इससे पहले वाली जो चार आयतें हैं वन्नाज़िआति ग़र्क़ा वगैरह में आपने सारे अकवाल उसमें बयान किए हैं। अलबत्ता इंशाअल्लाह आने वाली नशिस्त में ये आपके सामने बातें रखी जाएंगी कि वन्नाज़िआति ग़र्क़ा वन्नाशिताति नशता, अगर मलाइका मुराद हैं तो उनका अमल क्या है, क्या निकालते हैं, क्योंकि नाज़िआतुन ये इस्म फ़ाइल है, इस्म फ़ाइल के जमा है अन्नाज़िआत, तो क्या निकालते हैं, तो फिर मंज़ूर जिसको निकाला जा रहा है वो क्या निकाला जा रहा है, अगर क़ौस है तो फिर निकालने वाली चीज़ क्या है, क्या निकाला जा रहा है। ये इंशाअल्लाह ये जो बात है वो आने वाली तफसीर में बिइज़्निल्लाह ताला आपके सामने रखी जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किताब व सुन्नत को अपनी वसात के साथ समझने और गहराई से समझने और ताकत भर अमल की अल्लाह ताला हमें सआदत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा, वालिदैन, हमारे मुआविनीन, मुशाहिदीन, हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़ख़ीरे आखरत बनाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।